एक विमान 8 मार्च 2014 को कुआलालंपुर से उड़ान भरी। उसे उसी दिन 6:30 पर चीन की राजधानी बीजिंग पहुंचना था। उसके बाद सुमांग वायु यातायात नियंत्रण केंद्र ने 2:40 पर रिपोर्ट दी कि विमान का केंद्र से संपर्क टूट चुका है। उसके बाद उस विमान का संपर्क चीन के नियंत्रण से भी नहीं हो पाया। उस विमान में चीन, मलेशिया, इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया सहित 14 अलग अलग देश के लोग थे। लगभग 227 आदमी उस विमान में सवार थे। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं MH370 की। वह विमान कुआलालंपुर से उड़ान भरती है चीन की राजधानी बीजिंग के लिए, लेकिन उसके बाद कनेक्शन टूटने के बाद वह विमान आज तक नहीं मिल पाई। दोस्तों, कुछ लोगों का कहना है कि उस विमान को एलियन ले गए, वहीं कुछ लोगों का कहना है कि उस विमान को जानबूझकर क्रैश करवाया गया था। वैसे आपको क्या लगता है, विमान को एलियन ले गए या फिर कोई साजिश थी? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।